लगी दोस्ती को किसकी नजर बदल जाएगा तो नहीं थी खबर। सबसे बड़ा रिश्ता दोस्ती। दोस्ती वो क्यों? जी साहब जी, वो दोस्ती रिश्तों से नहीं दिल से पैदा होती है। और सबसे खतरनाक दुश्मन कोई गहरा या पुराना दोस्त। तुम्हारा आखिरी जवाब हमें सबसे ज्यादा पसंद आया। लकी प्रधान, लकी प्रधान। दुश्मनों ने तो दुश्मनी की है, दोस्तों ने क्या कमी की है। लाडले 1 मिनट में दिलवा रहा तो सारे ऐसा भूल गयो तो इन भाइयों का धोने बैठ कर बनाई था ना अपनी भी पहचान। सुन जी भाई, लगी दोस्ती को जब सब कुछ समझा जाता है तो अच्छा खासा दोस्त भी दुश्मन बन जाता है। तो अच्छा खासा दोस्त भी दुश्मन बन जाता है। लकी प्रधान, लकी प्रधान।